एक्यूप्रेशर बताए रखा, इसको करवा ले, और ज्यादा ही कमर में दर्द है तो थोड़े दिन पतंजलि वेलनेस आ जाए, श्रृंगी लगवा ले, श्रृंगी एक्यूप्रेशर एक्यूपंक्चर से 3 दिन के अंदर ही, 1 दिन के अंदर ही हम तो दर्द को भगा देते हैं। अगला सवाल शुभदा गडकेर का है। उनका सवाल है कि उनकी उम्र 52 साल है और उन्हें 1 महीने से बिना कफ के खांसी है और सारी रिपोर्ट नॉर्मल भी आ रही है, फिर भी खांसी उनकी नहीं रुक रही है। ऐसे में वो क्या उपाय करें? तो देखो, शुभदा गडेकर जी के लिए खांसी कैसी क्यों ना हो, ये जो मैं सुबह से बोल रहा हूँ ना, ब्रोन कोम चूस ले, सुबह दोपहर शाम, ज्यादा है तो 2-2 गोली, नहीं तो 1-1 गोली, सामान्य तो कंठामृत से ठीक हो जाती है। खाली पेट श्वासारी वटी, और ज्यादा पुरानी है तो श्वासारी गोल्ड ले लो, और श्वासारी गोल्ड का कैप्सूल निकाल के 2 कैप्सूल शहद में ले ले, खाने के बाद ये चूसे, और कर्क्यूमिन गोल्ड, लक्ष्मी विलास या संजीवनी 1-1 गोली वो भी खा लें, और दिन भर थोड़ा थोड़ा दिव्य पेय सुबह शाम, और श्वासारी काढ़ा या श्वासारी प्रवाही भी ले, और पतंजलि बाम लगा ले, दिव्य धारा सोंग ले। ये तो 3 दिन के अंदर पूरी खांसी का खात्मा हो जाता है, इतना जबरदस्त है ये उपाय। प्राणायाम बहुत जरूरी है, आज थोड़ा कम हुआ था, पूरा करना पड़ेगा। देखो भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, इससे तो रेस्पिरेटरी सिस्टम फौलादी हो जाता है मेरे बहन। अब अगला सवाल स्वामी जी वर्षा कुर्दे का है, और ये सवाल तो बहुत सारे और लोगों के मुंह से मैंने सुना नहीं है, लेकिन उनके चेहरे पर दिखाई दे जाता है। वर्षा जी की परेशानी ये है कि उनकी दोनों आंखों के नीचे स्वेलिंग रहती है। पहले तो ये पफीनेस या स्वेलिंग हम कहें, ये होती क्यों है और फिर इसके लिए उपाय क्या है? वर्षा जी के लिए तो ये बात लागू नहीं होती। बहुतों को स्वेलिंग दारू पीने से आती है, बहुतों को स्वेलिंग लंबे समय से डायबिटीज होने के कारण से आती है, बहुतों को स्वेलिंग किडनी गड़बड़ होने के कारण से आती है, बहुतों को स्वेलिंग थायराइड के कारण से आती है, बहुतों को स्वेलिंग नींद पूरी ना होने के कारण से आती है। नींद पूरी ना हो तो मेधावटी ले लेना, थायराइड हो तो थायरोगिड धनिया का पानी ले लेना, किडनी की प्रॉब्लम हो तो रिनोग्रिट या गोखरू का पानी पी लेना, शरीर में वाटर रिटेंशन भी हो रहा हो तो गोखरू और पुनर्नवा दोनों पी लेना, और शुगर हो तो शुगर के उपाय मधुनाशिनी, मधुग्रिट, खीरा, करेला, टमाटर, आंवला, एलोवेरा, गिलोय का जूस बता दिया। तो सारे उपाय एक साथ मैंने बता दिए। किसी भी कारण से सूजन है तो सूजन नहीं रहेगी, और थोड़ा मुल्तानी मिट्टी और एलोवेरा मिला के लगा लेना, बहुत जल्दी शुगर कंट्रोल हो जाती है। तो बाहर और भीतर का सब उपाय बता दिया है। और स्वामी जी जो मेरे जैसे हैं जिनकी नींद हो ही नहीं पा रही है, वो नींद पूरी कर ले। नहीं, वो बच्चे के बड़े होने का इंतजार करें, नींद पूरी होने लगेगी। चलिए स्वामी जी, अब अगला सवाल शामिल कर लेते हैं। मंजू बाला का सवाल है। अपनी 13 साल की बेटी के लिए स्वामी जी मंजू बाला सवाल पूछ रही हैं। मंजू बाला का कहना है कि बेटी को माइग्रेन की प्रॉब्लम है, तो क्या उपाय करें? ओहो, देखो ये मंजू बाला सहित बहुत बच्चों को और किसी किसी को मैं देखा 30-40 सालों से माइग्रेन पेन है। जिस तरफ दर्द हो उस तरफ गोखरू जो है ना गाँव में मिल जाता है, उसका पानी डाल दे, ये परंपरागत उपाय है। और कफज हो तो निर्गुंडी का पानी डाल दे, वातज हो तो निर्गुंडी का पानी डाल दे, कफज हो तो अणु तेल या सरसों का तेल, या ज्योतिषमती तो बहुत जोरदार है। बादाम रोगन सामान्य रूप से सबके लिए है, ये नाक में डालें, और मेधावटी ले लें सुबह शाम, मेधा क्वाथ भी पी लें, गाय का घी 1 चम्मच जरूर सब्जी में दाल में डाल करके खाएं, गाय का घी। और ओमेगा लेते रहे थोड़ी दिनों, थोड़ा सेविंग करें, शॉपिंग बंद करें, बहुत खरीदा खरादी हो गई है। लोग बहुत 50-50 जोड़ी जूते चप्पल रखते हैं घरों में, फिर भूत प्रेत आ गए, बोले जूते चप्पलों में तो भूत प्रेत ही घुसेंगे। तो अपनी जूते चप्पल मत ज्यादा खरीद के लाओ, बहुत पहले से रखे हुए उनको भी गरीबों को दान कर दो। जैसे इंदु प्रकाश जी बताते हैं ना, ग्रह नक्षत्र खराब हो जाए, वास्तु दोष खराब हो जाए तो क्या करो, दान पुण्य करो। तो जूते चप्पल भी दान करो, ज्यादा कपड़े हो रखे घर में उनको भी दान करो, और अनुलोम विलोम प्राणायाम करो। ये एकदम माइग्रेन पेन ठीक हो जाता है। और ओंकार का गायत्री का जाप करो, स्वामी जी स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ओंकार का गायत्री का जप करने से माइग्रेन पेन ठीक हो जाता है। हाँ, कुछ कह रहे थे मेरा अक्षय जी? मैं ये कहती स्वामी जी, सभी दर्द का इलाज हमारे इस कार्यक्रम में मिलता है, लेकिन आज का समय तो यहीं खत्म होता है। कल फिर आपसे मुलाकात होगी, कल एक बार फिर से इसी श्रृंखला को हम आगे बढ़ाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी जी, प्रणाम। प्रणाम स्वामी जी।